अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं जनाब जी? माशाल्लाह ये बर्ड लेकर आए हैं हम। कितने बर्ड हैं ये माशाल्लाह 100 से अबव है जी। उसके बाद ये सारा सेटअप है। ये नीचे लकड़ी का पूरा जिसे आप कहते हैं वो बिछाया है। ठीक है, ये माशाल्लाह 20 फुट लंबा और 10 फुट चौड़ा। ये गोल्डन मिस्री है सारे बर्ड माशाल्लाह।